So what's up guys, this is your boy Prakhar Nayak and today I'm gonna unbox Adidas FIFA World Cup Top Replica Ball Telstar. So let's do it. So guys, यहाँ पे हमें सबसे पहले एक लियोनेल मेसी का पोस्टर मिलता है, तो इसे हम साइड रखते हैं और बॉल पे फोकस करते हैं। तो ये रही हमारी टेलस्टार टॉप रेप्लिका बॉल और ये थोड़ी थोड़ी ऑफिशियल मैच बॉल वाली फील ही दे रही है क्योंकि डिज़ाइन एकदम सेम है। पैनल्स का ही डिफरेंस है, बस इसमें 54 है और ऑफिशियल में 18 है। तो पैनल्स की बात करें तो इसमें थर्मली बाउंडेड है और ग्लू से अटैच किए गए हैं, तो इसमें पानी जाने के कोई भी चांसेस नहीं है। और हाँ, इसका सरफेस काफ़ी अच्छा है, ग्रिड टेक्सचर में है, जिगजैग वाला, जो कि मुझे लगता है काफ़ी अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करेगा बॉल कंट्रोलिंग में। और स्मूथ सरफेस बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि अदर जो एडिडास की रेप्लिका बॉल्स में उसमें आपको स्मूथ सरफेस मिलता है जो कि काफ़ी घटिया क्वालिटी प्रोवाइड करता है। और अच्छी बात ये भी है कि फीफा क्वालिफाइड बॉल है, विच मीन्स द बॉल इज इंस्पेक्टेड एंड मीट्स द फीफा क्वालिटी स्टैंडर्ड्स। और कुछ लोगोज हैं इसमें जो कि डिटेल्स दे रहे हैं साइज एंड ऑल के बारे में। तो इसके खास बात ये है कि चीज़ बढ़िया होने के साथ साथ इसकी शेप एकदम परफेक्ट है और वेट तो ऑफिशियल होगा ही अगर आपने प्रॉपर अमाउंट ऑफ एयर इन्फ्लेट करी हो तो चलिए अब इसे टेस्ट करते हैं विद सम फ्री स्टाइल ड्रिबलिंग एंड किक्स। सो गाइस, रिव्यू की बात करें तो मैं आपको ये पहले बता दूं कि ये रिव्यू मैं 30 to 40 डेज यूज़ करने के बाद ही दे रहा हूँ। तो मैं कुछ पॉइंट्स नोट कर रखे हैं जो मुझे बॉल के बारे में काफ़ी अच्छे लगे। तो फर्स्ट है इसका लुक एंड डिज़ाइन। आपने देखा होगा जो रशिया वर्ल्ड कप की 2018 बॉल है टेलस्टार, सेम टू सेम वैसा ही लुक और डिज़ाइन है इसका। सेकेंड है इसका थर्मली बाउंडेड पैनल, मतलब सीमलेसली अटैच्ड है तो वाटर एब्जॉर्प्शन के चांसेस 0% है। थर्ड है इसका ग्रिड टेक्सचर, जो ग्रिड टेक्सचर है सरफेस पे वो काफ़ी अच्छी ग्रिप प्रोवाइड करता है जो बॉल कंट्रोलिंग में आपको मदद करेगा।
फोर्थ है इसका फीफा क्वालिटी। मुझे लगता है कि इस प्राइस रेंज में कोई भी एडिडास की बॉल है जो फीफा क्वालिटी बैच प्रोवाइड कर रही है बॉल में, तो मतलब ऑफिशियल वेट और ऑफिशियल साइज है। फिफ्थ मतलब बेस्ट बॉल है इन दिस प्राइस रेंज, और मुझे लगता है कि इस प्राइस रेंज में मतलब अबव एवरेज ही वो क्वालिटी दे रहे हैं एडिडास वाले इस बॉल में, प्राइस के मुकाबले अच्छी क्वालिटी दे रहे हैं। क्योंकि हम अगर ग्लाइडर से कंपेयर करें जो अराउंड 1200 है, तो उसमें क्वालिटी काफ़ी लो है। कुछ फीफा क्वालिटी बैच तो दूर की बात है, उसका जो सरफेस है वो भी इतना स्मूथ है कि फिसलता हुआ जाता है, और लाइट वेट है, कुछ कंट्रोल नहीं है बॉल पे, शूट मारते हैं तो कभी मतलब बैलून की तरह एक तरीके से आप कंपेयर कर सकते हैं। तो अगर आप ग्लाइडर के लिए जा रहे हैं तो मुझे लगता है उसमें 600 करके इन्वेस्ट करके आपको टॉप रेप्लिक के लिए जाना चाहिए। तो एडिडास की वेबसाइट पे मिल जाएगी आपको ये बॉल। तो बस यही है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना अगर और फुटबॉल रिलेटेड वीडियो देखनी है, और फुटबॉलर फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। थैंक यू।